किसान भाइयों, अभी मेरे हाथ में जो पौधा देख रहे हैं वो मूंगफली का पौधा है। शायद जो क्षेत्रों में ना लगता होगा तो आप लोगों ने नहीं देखा होगा, तो देख लीजिए, ये मूंगफली का है पौधा। और मूंगफली की खेती तकरीबन 120 से 130 दिन की होती है। ये जो है 120 दिन का है और 10 से 15 दिन में इसको निकाल दिया जाएगा, हार्वेस्टिंग कर दिया जाएगा इसका। मतलब 135-40 दिन मान लीजिए इसका। तकरीबन एकड़ का इसका जो खर्च आता है मूंगफली में 15 से 20 हज़ार का आता है। और अभी देख जैसे 6,000 का चल रहा है, 6,000 रुपया इसका रेट रहेगा अगर बल्क में इसको बेचेंगे तो। और एकड़ में इसका तकरीबन 12 से 15 कुंटल उत्पादन आता है। तो इसे लगा के आप बढ़िया कमाई कर सकते हैं। और इसका दोनों सीजन में खेती होता है। ये जनवरी की फसल है, आप जून जुलाई में भी इसको लगा सकते हैं। धन्यवाद।